फैन की आवाज़ सुनने, फैन की आवाज़ आ रही है इसकी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये MSI का लैपटॉप है, GS63 स्टील्थ। ठीक है, इसके अंदर जो है ना वो इंटेल 8 जनरेशन, ठीक है, कोर i7 8 जनरेशन का प्रोसेसर है। NVIDIA GeForce GTX 1060 ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है। ठीक है, तो ये इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये देखें, ये टर्निंग ऑन हुआ है, ये फैन की आवाज़ सुनने, फैन की आवाज़ आ रही है इसकी। ठीक है, ये फ़ैन जो है ना, इसका आवाज़ आ रही है इसकी फ़ैन की। तो ये अभी फ़ैन की जो आवाज़ आ रही है, इसकी जो नॉइस है, इसको ख़त्म करेंगे आज। और इसके जो है ना वो फ़ैन की क्लीनिंग भी करेंगे, और इसकी मुकम्मल जो है ना वो सर्विस वगैरह जो भी चीज़ होती है वो मुकम्मल इसकी जो है ना सर्विस करेंगे। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो मेन चीज़ इसके साथ ये जो हिंज है इसका साइड वाला, ये भी ब्रेक हुआ हुआ है। ये देखें, टेप लगा के तो इन्होंने जो है ना काम चलाया हुआ है। चलें इसको भी रिपेयर करते हैं, साथ स्टार्ट करते हैं। तो ये सबसे पहले इसके जो बैक के ऊपर जितने भी ये स्क्रू लगे हुए हैं, ये बैक का कवर के स्क्रू ओपन कर लेंगे, क्योंकि ये डी पैनल्स को बोलते हैं। ये डी पैनल जो है ना इसका बैक कवर होता है। बैक कवर ओपन कर लेंगे स्क्रू ओपन करके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह, ये स्क्रू इसके ओपन हो गए सारे। इसका बैक कवर जो है ये ओपन करते हैं। बिस्मिल्लाह अल्लाह, अच्छी बैक कवर इसका ओपन हो गया। तो ये बैटरी काफ़ी जो है ना ये ख़राब हुई है हालत इसकी। ये चेक करें, बैटरी जो है ना ये फूल की हुई है मुकम्मल। बॉडी जो है ना इसकी वो कर्व आ गया हुआ था बॉडी की इसके अंदर, तो ये बैटरी बिल्कुल ही ख़राब हो गई हुई है। तो ये फ़ैन की हालत देख रहे हैं आप, टोटल जो है ना ये बंद हो गए हैं फ़ैन। हो सकता है कि ये क्लीनिंग के बाद तकरीबन जो है ना इंशाल्लाह ठीक होंगे। लेकिन आवाज़ चेक करेंगे कि आवाज़ किस चीज़ की थी, किस फ़ैन की थी आवाज़, वो चीज़ जो है ना चेक करेंगे। तो उसके लिए ये मुकम्मल ओपन करना पड़ेगा। सबसे पहले ये बैटरी हम डिस्कनेक्ट करते हैं। ठीक है, बैटरी डिस्कनेक्ट करके तो ये बैटरी उतारनी पड़ेगी हमें। बैटरी उतार के तो फिर जो है ये काम होगा। ये मदरबोर्ड बाहर निकालेंगे इसका आहिस्ता आहिस्ता, मुकम्मल बोर्ड बाहर निकाल के फिर इसकी सर्विस होगी। तो ये सारे जैक वगैरह जो जितने भी जैक लगे हुए हैं, ये सारे जैक हम उतार लेंगे। लेकिन ये सारी इसकी स्ट्रिप वगैरह उतार दी है। ठीक है, मुकम्मल। तो अब इसका बोर्ड बाहर निकालते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आराम से बिल्कुल, क्योंकि ये काफ़ी नाजुक चीज़ होती है। ये देख रहे हैं अब काफ़ी गंदा हुआ भाई ये। ठीक है, बिस्मिल्लाह। ये इसका पैनल है, इसको ज़रा साइड पे कर लेंगे। अच्छी पैनल साइड पे कर लिया हमने। ये आ गया बोर्ड इसका बाहर। ये चेक करें ज़रा, काफ़ी हालत इसकी गैर हुई हुई है, काफ़ी देर से सर्विस नहीं हुई इसकी। चलें ये हीट सिंक ओपन करते हैं, इसको साफ़ करते हैं। पहले ऊपर से ब्रश से इसको साफ़ कर लेंगे। लेकिन ये चेक करें, अभी ये इसकी ब्रश के साथ थोड़ी सी सफाई की है। ठीक है,
लेकिन ये मुकम्मल अभी हीट सिंक इसको उतार के तो इसको स्टेप बाय स्टेप अच्छी तरह इसकी अच्छी तरह सफाई कर लेंगे, क्योंकि ये फ़ैन भी इनके मुकम्मल जो है ना वो साफ़ करने वाले होंगे अंदर से। मुकम्मल हीट सिंक जो है ना ये निकाल लेंगे। बिस्मिल्लाह, ये हीट सिंक लदा कर लिए। अब ये चेक करें, काफ़ी मदरबोर्ड भी गंदा हुआ है। चलें इसको साफ़ करते हैं। अच्छा जी, ये 3 फ़ैन लगे हुए हैं इसके। अब ये तीनों फ़ैन बारी बारी ओपन करके ना इनको, तो इनकी ये जो सर्विस है ये मुकम्मल करेंगे। ये देखें, ये ठीक काफ़ी, लेकिन ये जल्दी बंद हो जाता है। ठीक है, थोड़ा स्लो हुआ है। इसकी भी ये चीज़ है, लेकिन इसके साथ आवाज़ भी आती है। चेक कर रहे हैं, ये भी चेक करेंगे, आवाज़ भी। तो बारी बारी खोल के इसको ज़रा स्प्रे करते हैं अच्छी तरह। WD-40 के साथ जो है ना इसको साफ़ करेंगे। ये लगी, ये फ़ैन ओपन किए हैं। ठीक है, ये चेक करें, अंदर से भी काफ़ी गंदे हुए हैं, तो इसकी भी सफाई करेंगे इसकी भी पहले। जी, ये फ़ैन मुकम्मल क्लीनिंग हो गई है इनकी। ठीक है, ये चेक कर रहे हैं आप, ये मुकम्मल साफ़ करके तो WD जो है ना 40 इनके अंदर लगाइए। रख रहे हैं यहाँ पर ऑयल टाइप आया हुआ है। इसकी मुकम्मल जो है ना क्लीनिंग करके तो इसको फिर पैक करेंगे। ये 2 फ़ैन अभी ओपन किए हैं, तीसरा फ़ैन अभी पैक ही है, उसकी भी क्लीनिंग करके तो इनकी पेस्टिंग पैड करके फिर इसको पैक करते हैं। तो जी, एक फ़ैन रह गया, इसको भी ज़रा ओपन करके तो हीट सिंक WD-40 वगैरह लगा के अच्छी तरह साफ़ कर लेते हैं। ले जी, ये फ़ैन तीसरे वाला ओपन किया है तो ये हालत निकली है इसकी, बिल्कुल डस्ट के साथ बंद हो गए हैं फ़ैन ये वाले। ले जी, इसकी भी सर्विस कर ली है अब कंप्लीट। ठीक है, दोनों की। अब इसको पैक करेंगे हीट सिंक के ऊपर। ले जी, ये पैक हो गए हैं फ़ैन, इनकी सर्विस कंप्लीट हो गई है। अब इसकी पेस्टिंग जो है वो ये खुश्क हो गई है, पेस्ट को साफ़ करके। ठीक है, तो पेस्ट लगाएंगे दूसरी। ठीक है, इसको अच्छी तरह साफ़ कर लेंगे। ये जी, ये पुरानी पेस्ट जो थी ये हीट सिंक से भी जो है ना साफ़ कर दी है, और ये ग्राफिक कार्ड के ऊपर से भी और प्रोसेसर के ऊपर से भी जो है ना अच्छी तरह साफ़ कर लिया है। अब इसको हम लगाएंगे पेस्ट, फ्रेश पेस्ट लगाएंगे। यानी जी, ये फ्रेश पेस्ट आ गई है इसकी, ये लगाएंगे अब हम। ठीक है, जब ये हीट सिंक रखेंगे ऊपर तो ये मर्ज हो जाएगी। ले जी, अभी ये हीट सिंक वाले काम जो है ये ख़त्म हो गए। इसकी फ़ैन की क्लीनिंग कंप्लीट हो गई है। ठीक है, अभी उसकी केसिंग की जो है ना ये सफाई रह गई है। ये केसिंग की सफाई करेंगे अब, और फिर इसको बोर्ड को जो है ना पैक करेंगे।